हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं मनीष देव स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल मेडिकल टेक साइंस में। और आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही उपयोगी मेडिसिन लेके आया हूं, जिसका नाम चेस्टान कोल्ड एंड फ्लू टैबलेट है। यह टैबलेट जो कि एक ब्रांड सिप्ला कंपनी के है, जो कि इसमें केमिकल इंग्रेडिएंट्स मिक्स हैं जो कि बहुत ही पावरफुल हैं। यह टैबलेट जो कि आपके बुखार और फ्लू से संबंधित बीमारियों में दिया जाता है। यह टैबलेट जिसमें 500 mg पैरासीटामोल मिक्स है, जो कि पैरासीटामोल एक एंटीपायरेटिक एनाल्जेसिक ड्रग्स है। पैरासीटामोल का काम होता है कि हमारे शरीर में किसी भी केमिकल रिसेप्टर को ब्लॉक करता है और वहाँ हुए दर्द और बढ़े हुए टेम्परेचर को कम करने में मदद करता है। पैरासीटामोल का काम होता है यह शरीर में किसी भी प्रकार के दर्द और फ्लू या जॉइंट पेन, शोल्डर दर्द या किसी भी प्रकार के दर्द और फीवर से संबंधित बीमारियों में दिया जाता है। हमारा नेक्स्ट इंग्रेडिएंट्स है फेनाइलफ्राइन। यह एक सामान्य सर्दी, फ्लू, एलर्जी तथा अन्य श्वास से संबंधित बीमारियों में दिया जाता है, जैसे साइनाइटिस, ब्रोंकाइटिस के कारण होने वाले बंद नाक, साइनस और कान के लक्षणों से अस्थायी राहत देता है। यह दवा नाक और कान में सूजन को कम करके काम करती है, जिससे असुविधा कम होती है और सांस लेने में आसानी होती है। नेक्स्ट केमिकल है कैफीन। कैफीन एक तंत्रिका प्रणाली और उपापचय उत्तेजक है। इसका उपयोग आप चिकित्सकीय तौर पे असामान्य कमजोरी या उग्र आने पर शरीर में थकान को कम करने और मानसिक सतर्कता को बढ़ाने के लिए दिया जाता है। हमारा नेक्स्ट केमिकल है डिफेनहाइड्रामीन हाइड्रोक्लोराइड। यह एक एंटीहिस्टामिनिक ड्रग है, जिसका उपयोग एलर्जी या फीवर, सामान्य सर्दी के लक्षणों से राहत देने के लिए किया जाता है। इन लक्षणों में दाने, खुजली, आंखों में पानी आना, आँख, नाक, कान, गले में खुजली, खांसी से नाक बहना और छींक आना आदि शामिल होता है। यह टैबलेट चेस्टान कोल्ड फ्लू, इसका उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर या किसी हेल्थ एक्सपर्ट की सलाह जरूर ले लें।